दोस्तों चाइना का सबसे पावरफुल एयरक्राफ्ट कैरियर फ्यूजियन अब ऑफिशियली सर्विस में आ गया है। ये चाइना का तीसरा और सबसे एडवांस एयरक्राफ्ट कैरियर है। इसका सबसे एडवांस सिस्टम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कैटापुल लॉन्च सिस्टम है, जो अभी तक यूएसए के फोर्ड क्लास कैरियर में यूज होते थे, जो बड़े आसानी से फाइटर जेट्स को लॉन्च करते हैं। वहीं फ्यूजियन की बात करते हैं तो 80,000 टन का मैसिव डिस्प्लेसमेंट वेट एक साथ 40 से ज्यादा फाइटर जेट्स को कैरी कर सकता है। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग चीज है इस एयरक्राफ्ट कैरियर का नाम, जो कि ताइवान के बिल्कुल सामने देखने को मिलता है। इससे ताइवान को भी सीधा मैसेज है कि तुम्हारा पर्चा कभी भी खुल सकता है। नो डाउट यूएसए आश्वासन तो देता रहता है ताइवान को कि हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, लेकिन जिस हिसाब से भूला भाई की स्टेटमेंट्स बदलते हैं, सुबह कुछ और शाम को कुछ और, तो कोई इसकी गारंटी नहीं है।